दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वीवो Y33s मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले अपने इसका बैक कवर खोलना है। बैक कवर खोलने का तरीका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख ले। बिल्कुल इस तरह इसका बैक कवर खोल ले। बैक कवर खोलने के बाद इसके सारे पेज खोल ले, एक भी पेज बाकी नहीं रहना चाहिए। पेज खोलने के बाद इसका सिम ट्रे निकाल ले। सिम ट्रे निकालने के बाद इसकी ये बैक बॉडी खोल ले। तो उसी सिम वाली जगह पर नाखून या ओपनर वगैरह को साथ यहाँ से आपको रास्ता आसानी से मिल जाएगा और आपकी ये बैक बॉडी आसानी से खुल जाएगी। बैक बॉडी खोलने के बाद इसको खींचना नहीं है, क्योंकि इसका जो फिंगर है इसका रिबन का जैक मेन बोर्ड पे लगा होता है, तो खींचने से आपका ये रिबन कट सकता है। तो इसको इसके साथ ही नज़दीक रख दे। अब इसके नीचे जो ये लाउड स्पीकर वाला कवर है इसको खोल ले। तो दोस्तों इसी कवर में आपको लाउड स्पीकर लगा होता है, तो आपको ये पूरा तब्दील करना होगा। ये लाउड स्पीकर वाला कवर है। अब इसमें दूसरा नया लाउड स्पीकर लगा ले। इसको बिल्कुल इस तरह लगाना है जिस तरह ये लगा हुआ था। जब ये इसी तरह से बैठ जाए तब इस पर ये बैक बॉडी फिट कर दे। बैक बॉडी इस पर बिल्कुल सीधा रखकर साइडों से थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा, ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। बैक बॉडी फिट करने के बाद इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारे थे, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इस पर बड़े पेच लगा दिए तो नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपके स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर लगा ले। तो बैक कवर लगाने का तरीका आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो देख ले। बिल्कुल इस तरह इसका बैक कवर लगा ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।